हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अतुल मेडिकल स्टोर। और आपको ये दिख रहा होगा एस्कोरिल एलएस, जो खांसी में बहुत ही काम आता है। और इसका यूज सूखी खांसी और बलगम के लिए किया जाता है। और आँख से पानी आना और जो नाक से पानी आता है उसमें भी ये बहुत अच्छी तरह से काम करता है। और इसको आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट दिखने को मिलेगा 2 से 3 दिनों में। और 2 से 3 दिनों में आपकी खांसी एकदम से गायब। और ये बहुत ही कम प्राइस में मिलता है। इसको यूज़ करने के लिए आप विजिट करिए हमारे अतुल मेडिकल के स्टोर पे और लीजिए एकदम चीप प्राइस।